कामयाब होने तक तुम्हें अकेला ही लड़ना पड़ेगा। ये दुनिया तो फकत अरूज के वक्त साथ खड़ी होती है। और याद रखें, कामयाबी की पहली सीढ़ी जो है ना, वो कोशिश होती है। कोशिश से गलती, गलती से सबक, और सबक से तजर्बा, और तजर्बे से हमेशा कामयाबियां मिलती हैं। हमेशा कामयाबी से। अगर कोई बंदा ये सोचता है ना कि मैं बगैर मेहनत के कामयाब हो जाऊं, अगर कोई बंदा सोचे कि मैं रातों रात अमीर हो जाऊं, कामयाब बन जाऊं, तो ये उसकी गलत फहमी है, और ये सबसे बड़ी उसके लिए नाकामी है। कामयाब होने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। वो क्या खूब कहा किसी ने कि ख्वाहिश से नहीं गिरते फल झोली में, मेरे दोस्त शाख को खुद हिलाना पड़ता है। कुछ नहीं होगा अंधेरों को